हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम जानेंगे कफसिल्स लोजेंजेस के बारे में। कफसिल लोजेंजेस गले दर्द, कफ तथा कोल्ड को ठीक करने के लिए यूज़ की जाती हैं। ये लोजेंजेस गले दर्द को कम करके कफ से भी रिलीफ दिलाती हैं जो वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन से हुई हो। इन लोजेंजेस में डाइक्लोरबेंजाइल अल्कोहल 1.2 मिलीग्राम तथा अमाइल मेटाक्रिसोल 0.6 मिलीग्राम की कंपोजिशन रहती है। इन लोजेंजेस को दिन में 2 से 3 लोजेंजेस यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मैं आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी थोड़ी बहुत पसंद आई होगी। दवाएं से जुड़ी ऐसी और जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।